नेपाल की राजधानी काठमांडू समेत कई शहरों में विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप और यूट्यूब जैसे 26 सोशल मीडिया अकाउंट पर प्रतिबंध लगाने पर लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया, जिसमें 14 लोगों की मौत हो गई और 100 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। सरकार की ओर से सोशल मीडिया पर लगाए गए प्रतिबंध के बाद लोगों में भारी आक्रोश है। ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब करें झटपट न्यूज चैनल को।